अगर आपको यह डाटा चाहिए तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के आगे आप देख सकते हैं कि ये फोल्डर के अंदर आपको कौन कौन सा डिजिटल डाटा मिलने वाला है। अगर आपको कोई और भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें मेल कर सकते हो। यहाँ फोल्डर डाउनलोड करने के बाद आपको इस तरह का जिप फोल्डर मिलेगा। यहाँ फोल्डर के ऊपर राइट क्लिक करके फोल्डर को एक्सट्रैक्ट फाइल करना पड़ेगा। उसके बाद फोल्डर के अंदर का डाटा आप कहाँ पर भी यूज कर सकते हो। कम दाम में फुल HD डाटा चाहिए तो वीडियो के नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप यह डाटा डाउनलोड कर सकते हो।